बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का ब्लॉग करते हैं शुरू। आज मौसम बड़ा खूबसूरत और सुहाना मौसम है। ये देखें आप, बारिश के बाद कितना खुशगवार मौसम बना हुआ है। और ये हम यहाँ पे बारिश के बाद, अभी बारिश तो कम हो गई है, काफ़ी 2-3 घंटे से बारिश चल रही थी। अभी तो बारिश काफ़ी कम हो गई है। ये देखें, अभी थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है। ठीक है, बाकी ये फसलें अच्छी हो जाएंगी। अब हमारी बाजरे की फसल है जो, जी काफ़ी दिन हो गए थे बारिश नहीं हुई थी। और काफ़ी मेरे ख्याल है 15-20 दिन बाद बारिश हुई है हमारे इलाके में। ये देखें, ये फसलों के लिए काफ़ी मुफीद है, अच्छी है। ये बाजरे की जो फसल है, इसमें इसकी ग्रोथ होगी, बाजरे की फसल बढ़ेगी इससे। लेकिन उसके साथ साथ जो दूसरा मामलात हैं, जो बारिश के बरसाती नाले जो आ रहे हैं, वो हमें सबसे ज़्यादा टेंशन। ये देख रहे हैं आप, ये रोड है और ये बरसाती नाला जो साथ ही यहाँ से गुज़र रहा है, ये तकरीबन रोड को बहा के ले गया है। अभी तो कम हो गया है। ये सामने स्कूल है, स्कूल को भी खतरा है। ये मकानात भी हैं, इन्हें भी इससे खतरा है। यहाँ पे बारिश के फ़ायदे भी बहुत है और नुकसानात भी यहाँ बहुत हमें नज़र आ रहे हैं। ये देखिए, रोड तो तकरीबन ख़त्म ही हो गई थी। ये अपने मददाव के तहत फिर गांव वालों ने जैसे भी करके ऐसे ये खुद मिट्टी डाली थी। लेकिन क्या करें, अगर मिट्टी डालने के बाद फिर ये हाल हो जाता है जब भी एक भी बारिश आती है। जब बारिश आता है तो पानी आता है, और जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। फिर यही मामला हो जाता है। अल्लाह खैर करे, बारिश हमारे लिए रहमत ही बने, ज़हमत न बने। और जितने भी इदारे हमारे जो इसके मुतल्लिका हैं, वो गोश्त के नाखून लें और ये रोड बेहतर करवा कर दें हमें। पता नहीं वो दिन कब आएगा जब ये नाले पे बंद बांधा जाएगा यहाँ पे सरकारी तौर पर। ले चले हो एक किधर ले चले हो? ना ना तो कितने आज मंडी तो नहीं जाना? मंडी कल है। अच्छा अच्छा, चलो। केड़ी मंडी खा रही हैं? ये जो रोड है, ये जो रोड जा रही है हमारी, ये मेन रोड है। आगे गांव आता है, तकरीबन काफ़ी ज़्यादा आबादी वाला गांव कनारा उस तरफ जाती है। लेकिन जब भी बारिश होती है तो इधर मसला बन जाता है कि आगे से रोड टूट फूट का शिकार हो जाती है और कोई भी बंदा यहाँ से सिर्फ पैदल जाने आने का रास्ता रह जाता है। और यहाँ से पैदल जाने के लिए भी आपको तकरीबन 6-7 किलोमीटर जाना पड़ता है। बाकी ये आप सूरत हाल देख रहे हैं, सारा पानी का इधर मसला बना हुआ है। बाकी ये चाचू जान जो हैं, ये मंडी मवेशियों में काम करते हैं, व्यापारी हैं जनाब। ये भैंसों के वो जा रहे थे, वो कह रहे थे कि आप भैंसों की भी बना दें, हमारी भैंसें भी अंदर आ जाएं वीडियो में। मैंने कहा जी बना देते हैं। अब ये दोस्तों, मैं आपसे बात कर रहा था कि यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा मसला है कि ये है कि यहाँ पे जो सरकारी बांध है वो नहीं बांधा जा रहा। गवर्नमेंट के नुमाइंदे आते हैं, वो देख के चले जाते हैं, जी कुछ कर रहे हैं। असल में बात यह है कि हुकूमत भी असल में सारी मिक्स बनी हुई है। PTI, नून लीग, काफ लीग, सब एक मतलब अपनी अपनी कुर्सी के हवाले से वो एक दूसरे से जंग लड़ रहे हैं। और जो अवाम की शिकायत हैं, जो मसले हैं, उनका अजाला तो नहीं कर रहे ना। तो अल्लाह ही कोई बेहतरी आए पाकिस्तान में और जो है हमारे मामला जितने में ये ठीक हो जाएं। जी दोस्तों, ये आपने सूरत हाल सारी से आगाह किया, आपको सूरत हाल देखी है। बारिश के बाद कितने अच्छा मौसम भी है और कितनी रहमत भी है, और कई दफ़ा ये रहमत भी बन जाती है बारिश। ये देखें। और आज का व्लॉग यहाँ पे ख़त्म करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें,
लाइक करें और दोस्तों में शेयर भी करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।